कहते थे जो छोड़ दो सारी बुरी आदतें, आज हमारी सबसे बुरी आदत बने बैठे हैं। एक वो हैं जो खुश हैं किसी और के साथ, एक हम हैं जो अपनी बुरी हालत करे बैठे हैं। पार जाके आसमां के लौट नहीं पाऊंगा मैं, बात मेरी लिख के ले लो, तुमको याद आऊंगा मैं।